पाकिस्तान, चीन और भारत तीन ऐसे मुल्क हैं जो आपस में दरियाओं के मुश्तरका निजाम में बंधे हुए हैं। तीनों मुल्कों में दर्जनों दरिया बहते हैं, लेकिन ये सारे दरिया तीन बड़े दरियाओं से ही ताल्लुक रखते हैं, जिनमें सबसे बड़ा दरिया दरिया सिंध है। ये चीन के इलाके तिब्बत से निकलता है। भारत से आने वाले 5 दरियाओं में सिंध तास निजाम के सतलुज, ब्यास, रावी, जेहलम और चनाब शामिल हैं। ये पंजनद के मुकाम पर इकट्ठे होकर दरियाए पंजनद बनाते हैं, जो कुछ फासले के बाद दरिया सिंध में शामिल हो जाता है। इन दरियाओं में कोई खास बड़े नाले नहीं निकलते, बल्कि इनमें दरिया सिंध के बड़े मुआवन दरिया जैसे जेहलम, चनाब, रावी, सतलुज और ब्यास शामिल हैं। पंजाब को जिस वजह से 5 दरियाओं की सरजमीन कहा जाता है, उनमें चनाब, सतलुज, जेहलम और रावी के साथ 5वां दरिया दरियाए ब्यास है। ये 5 दरिया पाकिस्तान और भारत के मुश्तरका पंजाब के अंदर ही खत्म हो जाते हैं। भारत से आने वाले दरिया सतलुज भारत में दरियाए ब्यास से मिलता है और फिर पाकिस्तान में दाखिल होता है। दरियाए सतलुज हैरी की, GS वाला के हेड सलमान की से होता हुआ हेड इस्लाम पहुंचता है, जहां से ये दरिया तवील फासला तय करने के बाद पंजनद के मुकाम पर पहुंचता है। दरियाए रावी भारतीय पंजाब माधो पावर से होता हुआ जेसड़ के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होता है और शादरा से होता हुआ बल्लो की सनाइके से होता हुआ दरियाए सतलुज से पहले अहमदपुर सियाल के करीब दरियाए चनाब में मिल जाता है। दरियाए जेहलम आजाद कश्मीर के रास्ते कोहल से होता हुआ मंगला डैम और रसूल से तवील फासले के बाद तरीमू जंग के मकाम पर दरियाए चनाब में शामिल होता है, जबकि दरियाए चनाब भारतीय पंजाब अगनूर से हेड मराला के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होता है और खान की कादराबाद से होता हुआ पंजनद के मकाम पर दरियाए जेहलम, रावी और सतलुज के पानी से मिलकर दरियाए पंजनद बनाता है। दरियाए चनाब और दरियाए जेहलम पंजाब के वो 2 दरिया हैं जो भारतीय पंजाब में दाखिल नहीं होते। दरियाए चनाब की मजमूई लंबाई तकरीबन 960 किलोमीटर है। दरियाए रावी और दरियाए सतलुज भारतीय पंजाब से पाकिस्तानी पंजाब में दाखिल होते हैं। दरियाए ब्यास पाकिस्तान में इनफरादी तौर पर दाखिल नहीं होता। भारतीय पंजाब में ही दरियाए ब्यास दरियाए सतलुज में शामिल हो जाता है और ये दरियाए सतलुज पाकिस्तान में आता है। दरियाए सिंध की शुरुआत तिब्बत की एक झील मासरूर के करीब से होती है। इसके बाद दरियाए सिंध मकबूजा कश्मीर से होता हुआ गिलगित बल्तिस्तान के जिला अस्करदू प्रताप पुल से बिशाम में खैबर पख्तूनख्वा की हदूद में दाखिल होता है और तरबेला डैम पहुंचता है, जहां दरियाए काबुल को साथ मिलाने के बाद कालाबाग से होता हुआ चश्मा बराज, ऊद और तोसा बराज के रास्ते सिरकी पहुंचता है, जहां 5 दरिया सतलुज, ब्यास, रावी, चनाब और सतलुज दरियाए पंजनुद की शक्ल में 71 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद मिठन कोट के मुकाम पर दरियाए सिंध में शामिल होते हैं, जहां से ये गद्दू बराज और सखर बराज से होता हुआ कोटरी के रास्ते 3180 किलोमीटर का सफर तय करके बहरा अरब में जा गिरता है।